अतना ठोका कि तोरे हाइड्रोसील हो जाए। RP Mix. RP. DJPP Club Chat. समझता नहीं है, चाकू तरबूज पर गिरे या तरबूज चाकू पर, दोनों में कटना तो तरबूज को ही पड़ता है। अरे तो आना, वो फिल्म में हीरो क्या बोलता है? आई वेटिंग, आई वेटिंग। इसीलिए तो तीसरी फेल है। आई वेटिंग नहीं होता, आई एम वेटिंग। पर तुझे ज्यादा वेट नहीं। আমার নাম से জেনে যান। Metal Sound presents Archaron Se Shishobal Remix. ভালো